सारे भाइयों ने राम राम, जय हिंद। लो भाई दोस्तों, 2-3 दिन तो बढ़िया सूरज निकल रहा है, घाम बढ़िया हो रहा है। और ये देख लो, जो तरीका हमने बताया था आप तय, ये उसका रिजल्ट है। हमारे खेत में कितने बेड्डा में पानी नहीं भरा है ना। हो सके ही हमने 1-2 दिन में इस पर उल्टा छिड़काव करना भी जरूरत पड़ जाए। जय हिंद, राम राम।